वेलकम टू अफरीदी आर्ट मोज़ेक। आज हम वलेंशिया टाउन में काम कर रहे हैं और ये बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल हमने बनाई है। और इसके साथ हमने बहुत ही ज़बरदस्त फीचर्स वॉल बनाई है। ये देखें, बहुत ट्रैवलटीन और आर्टिफिशियल ग्लास हमने यूज़ किया है। तो आपके सामने हैं ये बहुत ही खूबसूरत, ज़बरदस्त और बहुत ही ज़बरदस्त आर्टिकल्स, और फ़िश बहुत ही खूबसूरत हैं और हर एक चीज़ बहुत ही ज़बरदस्त। और ये वाटरफॉल उधर से ड्रॉप करेगा, तो बहुत ही ज़बरदस्त हमने काम किया है। और दिस इज़ अ ग्लास मोज़ेक, और इसकी खूबसूरती, इसकी डिज़ाइनिंग सिंपल और एक ही बेस रखा है। तो इसी का नाम अफरीदी आर्ट मोज़ेक है। इफ़ यू वांट टू गो विद द बेस्ट वन, तो हमेशा आपको अफरीदी नज़र आएगा। कमिटमेंट, सर्विसेज और टाइम ऑन डिलीवरी, ठीक है, और फिक्सिंग के साथ। तो इफ़ यू नीड सम मोज़ेक आर्ट वर्क, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं फेसबुक पे, इंस्टा पे, यूट्यूब और टिकटॉक में। थैंक यू।